और जहाँ तक इसके फ़जायल फ़वद का ताल्लुक़ है और उन्होंने लिखा है कि इस एक इसका फ़ायदा ही कि अगर दिल में शकुक शुबात हैं ईमान के हवाले से इबादत के हवाले से और आज के ये तशद का जो दौर है नज़रियात का तशद है तरह तरह की चीज़ें सामने आती हैं तो इंसान अल्लाह पर ईमान को डामाडोल महसूस करता है और नई नसल ख़ास तौर पर जो है इस हवाले से तश्ीक के अंदर मुबतला हो जाती है कि यार पता नहीं अल्लाह है कि नहीं उसके लिए जबरदस्त इसमें तासी है कि या अल्लाह हो याह हो या अल्लाह अल्ला फर मैं एक हजार मरतबा पढ़ के सीने पर दम किया जाए और पानी दम करके पिला दिया जाए फिर मैं जिस किस्म के दिल के अंदर शुक्र को शुबात हो गई दफा हो जाती है और आज तो हर बंदा परेशान है कि यार ये दिल के अंदर क्या है इसके बैठ गया यह तो इस्लाम से भाग रहा है यार ये तो ईमान की बातें नहीं करता यह तो गैरों को देखता है बस या अल्लाह हो या हो या हो यह एक हजार दफा पढ़े अल्लाह की ग्यारह मरतीफ़ तो और उसके बाद जो है वो दम कर दें बल्कि मैं तो कहता घरों के अंदर औरतें जो हैं माएँ पूरे घराने को बच्चों को बड़ों को सबको पिलाए कर दम करके इंशाला उनका दिल जो खुदा के साथ ही जुड़ा रहेगा और अल्लाह से हटेगा नहीं ये किसका ये फ़ायदा कितने दिन करें यह फोटी वन डेज इकतालीस दिन फोर्टी वन इकतालीस दिन करें इन श्ला तब्दीली आ जाएगी और दूसरा फायदा इसका ये कि अगर किसी का काम अटका हुआ है बड़ा मुश्किल काम है हो नहीं पा रहा और जोर लगा लिया सारी कोशिश कर ली काम नहीं हो रहा तो जुमे की नमाज से पहले खलवत में बैठ के सिर्फ दो सौ मरतबा पुकारना है अच्छा अल्लाह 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 अल्ला दो सो मरतबा बस उसका विरद करना है अवलाखी ग्यार मरतब्रशीब के साथ फरमाया कि कैसा भी मुश्किल काम हो अल्लाह तबारक बताला अगले जुमे से पहले हल कर देते अच्छा। अजीब तरह सिर्फ एक दिन करना एक दिन फिर अगले जुमे अगर नहीं फिर कर ले तो वरना फरमा कि वो तो पढ़ने वाली की उस पर है किस सच्चाई के साथ पढ़ रहा है सिद्क से पढ़ रहा है तो अगला जुमा आने से पहले काम हो जाना है वरना फरमाए कि सात जुमे पूरे कर ले इनशाला कहीं नहीं जाता काम आपका काम होके रहेगा ये जुमे की नमाज से पहले खातन जुमा नमाज नहीं पढ़ती घर में होती हैं तो देख लें कि जी लोकल मस्जिद में जुमे की नमाज़ कब है जी डेढ़ बजे मसल जमात है उससे पहले पहले वो एक बजे बैठ के घर में पढ़ लें हाँ साढ़े बारह बजे तो उससे पहले पहले पढ़ लें खालवत में बैठ के यकसुई के साथ इन श्ला बहुत जबरदस्त अमल आई और तीसरा फायदा ये कि अगर कोई ऐसा ला इलाज मरीज कि अतिब्बा ने जवाब दे दिया कि बस ये नहीं ठीक हो सकता और आज ये कोरोना वायरस के हवाले से ये आफत कैसे सर पर सवार है कि डॉक्टर भी जवाब हाथ पर छोड़ देते कहते भाई बस ले जाओ इसको कहते यार दाखिल करो अस्पताल में तो डॉक्टर कहते भाई जनाजे ही लेके जाओगे फिर तुम घर ले जाओ घर में मर गया तो अपने तरीके से दफना देना से यहां से जाएगा तो फिर हम तो अपने तरीके से फिर आपके हवाले भी नहीं करेंगे ये डॉक्टर कह रहे हैं यहां पे कितनी खतरनाक बात है यानी एक मोमिन के लिए सबसे खतरनाक बात तो यह है कि हवाले नहीं होगा और जनाजा जिस शान शौकत के साथ करना चाहिए था वो नहीं हो पाएगा गसल नहीं दे पाएंगे ये सारी रिस्ट्रिक्शन लग जाती हैं तो ऐसा मरीज अगर घर में हो गया उसको अफेक्ट हो गया और आमतौर पे तो यहाँ डॉक्टर्स अब यही कह रहे हैं कि भाई देखो जब तक ये साँस नहीं उखड़ने लगा ना उस वक्त तक तो हम दाखिल ही नहीं करते आप ले जाओ अभी तो सिर्फ बुखार आया हुआ है जिसम टूट रहा है तो इस मौके पर इससे अच्छा अमल कोई नहीं है इससे अच्छा अमल कोई नहीं है और उसके लिए एक सौ पच्चीस मरतबा या सिक्सटी सिक्स मरतबा छियासठ मरतबा ये अल्लाहू का विरद करना है मरीज लेटा हुआ उसके बाद बैठ के अल्लाहू अल्लाहू आपने एक सौ पच्चीस मरतबा पढ़ा अला 11 ग्यारह मरतबरूशी पढ़ा पढ़ के मरीज के दोनों कानों में ज़ोर ज़ोर से फूंकें उसके चेहरे पर फूंकें और अगर वो खा पी सकता तो पानी दम करके उसको पिला दे और मरीज अगर खुद भी पढ़ सकते हो तो उसको कह दिया जाए कि आप बैठे आप लेटे हुए अल्लाह अल्लाह पढ़ते रहे या बिला ता कसरत से आप अल्लाह पढ़ते रहे फरमा इतनी जबरदस्त तासीर है कि जैसा भी इलाज इलाज मरीजों का अल्लाह तबारक वाल वा एक हफ्ते के अंदर उसको आपको खुशखबरी सुना देगा सुबह सुबह और ये लोगों ने किया मैंने बहुत से ऐसे लोग जो कैंसर के मरीज थे कैंसर के मरीजों को खुशखबरियाँ मिली सुबह ये ये वो ये अमल है तो इसलिए ये अमल करें तो ला इलाज मरीज अतिबा ने जवाब दे दिया और आज के ज़माने में और आज जो मरीज नहीं भी हैं आज तो ऐसी आफत तो कुछ पता ही नहीं चलता लिहाजा तो रोज़ जो है आप एक सौ पच्चीस मरतबा या छियासठ मरतबा जो है अल्लाह अल्लाह पढ़ के दम कर लें पानी दम करके पी लिया करें इन शाला सारा घराना महफूज रहेगा सुबह ये इसका फ़ायदा और जो कॉमे में चले गए वो भी उठ जाए बिल्कुल जो कॉमे में चले गए उसके बाद बैठ के पढ़ने वाला पढ़े उसके बाद पढ़े और पढ़ के उसके ऊपर दम कर दे फूक दें बस सुबह शाम करता रहे आप देखें इंशाल्लाह क्योंकि अल्लाह का नाम है ये कौमा और कुछ भी हो तो जिंदा वो तो पत्थरों को जिंदगी वो बख्श देता है।, है जबान के अंदर गोयाई जो पैदा कर रहा है हाँ। तो फरमायाम थानी रम् फरमाते ना जो इस जबान के लोथड़े में गोयाई पैदा कर देता है वो तो पूरे वजूद को भी गोया कर देगा कल को तो पूरा वजूद बोलेगा तो इसलिए कॉमे में जाने वाला के दिमाग जो मऊफ है तो उसको जिंदियां बख्शने वाला लफ्ज अल्ला ही तो है बिल्कुल कोमे वाले पे आप ये तजर्बा करें अल्लाह तबारक वाल शिपा देंगे और एक फ़ायदा इसका यह है कि आप चाहते कि मैं रूहानी तरक्की मेरी बढ़े अल्लाह का क़ुरब बढ़े और मेरे दिल अल्लाह तबारक व तालश के साथ जुड़ जाए ऐसी कैफियत हो जाए बस दिल वहीं पड़ा है सुर्ण। जैसे सुर्ण। जैसे जब मस्जिद में दिल पड़ा रहे अब एक मोमिन मुसलमान की खाश होती है यह चाहता है मेरा दिल खुदा कि अर्श के साथ लटका रहे जैसे ऐसे याहीसलाम का लटका वाला लटका रहा तो, तो फरमाया कि इस तरह ऐस की कैफियत मेरी हो जाए तो फरमाया कि इसी में तासीर है उसकी इसी अल्लाह के लफ्ज में तासीर है फरमाया कि अल्लाहू अल्लाह का जो वर्ध है एक हजार मरतबा करे एक हजार, हजार मरतबा यकसू से तनाई से बैठ के और इसी तस्वुर से कि अल्लाह दिल की ऐसी कैफियत हो जाए कि दिल जैसे अर्श के साथ जुड़ा हुआ बस दुनिया निकल जाए दिल से बस दुनिया भर दाएं बाएँ तो हो लेकिन दिल में सिवाय तेरे किसी का ख्याल ना हो भाई ये शान और कैफ अता कर दे तो हज़ार मरत रोज़ाना अल्लाह अल्लाह कबियत अल्ला कर ले अवला की गार मरद वुशी पढ़ ले और अपने बदन पर दम कर ले खुदा से फरियाद कर ले इनशा अल्लाह तबारक वाल ऐसा सीना उसका इकतालीस दिन के अंदर उसका सीना ऐसा मुनवर कर देंगे कि उसको फिर जो है वो दुनिया भी चलेगा जन्नत का मजा लूटेगा ये इसके फ़जायल फ़वाद हैं अल्लाह तबारक व ताल की तोफीकता फर में जजालाजर इसमें आपने एक चीज फरमाई थी अजर शेख के हवाले से पीराने पीर के हवाले से कि अल्लाह इस तरह से कहे कि कोई और कुछ भी ना हो खालिश हो कि अल्लाह को पुकारे तो ख्याल ना होने का क्या मतलब उस लम्हे में ना हो क्योंकि उससे पहले अल्लाह का नाम पुकारने से पहले भी ख्याल आते हैं उसके बाद भी ख्याल आते हैं और फिर ख्याल ना होने से क्या मुराद क्योंकि अपनी जरूरत का ख्याल तो कम से कम होगा जिस जरूरत के लिए पुकार रहा अच्छा सवाल किया बहुत अच्छा पॉइंट उठा नहीं वो उस लम्हे में उस लम्हे में जब पुकार रहा है ना और जिस जरूरत के लिए पुकार रहा है उस लम्हे में बस ये सब दिल से कि उस के इलावा कोई करने वाला नहीं है छोटा अच्छा। सा काम है, एक की डली लेनी है या एक जूती का तस्मा तो तभी तो नबी करीम सरमाया कि जूती का तस्मा हो या नमक की डली हो वो भी खुदा से मांगो अच्छा। हालांकि डली पड़ोसी दे देगा आपको तस्मा दुकान से आपको मिल जाएगा ले फिर मैं अल्लाह से मांगो इसका मतलब ये कि वो जो भी चीज़ आप मांग रहे हैं उस लम्हे में आप ये तस्वुर तो बांध के मांगे कि इस खुदा के अलावा को और इसको जो हल करने वाला नहीं अल्लाह खाली सारी की सारी इया कनाब तु व्यान सही तुझी ही से हम मदद मतलब मांगते हैं इस शान के साथ हाथ उठाएगा अल्लाह तबारक वाल इसमें आजम की ताकत पैदा करके अता कर दे मतलब da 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 da